एक चिड़िया खेत में ही अपना अंडा दे देती है। तभी उस खेत का मालिक आ जाता है और उस खेत को जुतवाने लगता है। जब ट्रैक्टर उस चिड़िया के भीड़ में आ जाती है, मगर वह चिड़िया उस अंडे को छोड़कर नहीं जाना चाह रहा होता है और वह अपनी जान जोखिम में डालकर उस अंडे को और ढक लेती है और उसकी रक्षा करने लगती है। तब जो होता है मतलब गजब भाई गजब। माँ के इस प्यार के लिए एक लाइक तो बनता है और एक अच्छे से भी कमेंट तो जरूर बनता है भाई। यह सब किसान देख रहा होता है, किसान को दया आ जाती है और उस जगह को उठाकर अगली जगह जोतने लगता है और इससे चिड़िया की जान बच जाती है। भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है।